ਇੱਥੇ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਸੀ हैं ये आप देख सकते हैं कि बहुत बहुत हैवी मशीनरी है ये जो उल्टी हुई है, आप चैनों से अंदाज़ा लगा सकते हैं। ये यूम्बोज हैं जो आमतौर पे मिट्टी वगैरह उठाने के काम आती है, बहुत हैवी मशीनरीज है। ये सारा पोर्ट का इलाका है, आप देख सकते हैं कि बहुत तबाही है इधर। डेड बॉडीज वगैरह ये क्या और अभी फौज अभी भी इधर से डेड बॉडीज़ निकाल रही है। आप देख सकते हैं कि ये जो घर हैं और ये जो गाड़ियाँ हैं इनमें डेड बॉडीज़ अभी भी हो सकती हैं। और ये आप आगे देखेंगे ये 5 टन की मेरा ख्याल है फोकलिफ्ट है एक, जिसको उसने बिल्कुल कागज़ की तरह उल्टा कर दिया हुआ है। वो उधर से तो बॉडी वगैरह था कार में। और ये गाड़ी देखें आप, बिल्कुल डुबा कर ये कुछ लोग हैं जी अपनी गाड़ियों में से अपना सामान देखने आए हुए हैं। ये तो सामान निकालो। ये गाड़ी है जी बिल्कुल ऐसे उसको दबा के इन्होंने जो सुनामी ने रख दिया है। ये घर है, रेजिडेंशियल एरिया है ये सारा, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। आप देख सकते हैं कि घरों के अंदर तक गाड़ियों को और बाकी तमाम चीज़ों को उठा के घरों के अंदर तक फेंका है इसको। अच्छे वाले घर थे, मलबा और गंद का ढेर बन गए। फैक्ट्रीज भी है देखिए जी, दूसरी तरफ से पानी और सुनामी आई और ये इसको तोड़ती हुई और चीरती हुई इनको वो आगे इलाकों तक निकल गई है। देख सकते हैं ये पोर्ट का इलाका है राइट साइड पे जो आपको अभी नज़र आ रहा है। रोड की दोनों जानिब बर्बादी ही बर्बादी नज़र आ रही है। ये और ये 40 फीट्स के जो कंटेनर्स हैं उसको उठा के उसने बिल्कुल कोनों में लगा दिया है। जहाँ तक वो देखिए आप देख सकते हैं 20 फीट 40 फीट की ये बिल्कुल पोर्ट का इलाका है। ये बहुत हैवी भरे हुए अंदर से कंटेनर, जो अभी एक कंटेनर आप देख सकते हैं बिल्कुल रोड के ऊपर उसने ला के खड़ा कर दिया है। रेलवे का गोदाम, ये साथ हमारे रेलवे का गोदाम है।
ऊपर की है और ये सारा जो उनका गोदाम में चीज़ें थी वो सारी बह के बाहर आ चुकी है। ये आप देख सकते हैं, ये JR जापान रेलवेज का है। यहाँ पर तकरीबन 13 से 15 मीटर के करीब सुनामी हिट हुई है। ये पूरा इलाका, ये जो आप देख रहे हैं लकड़ियाँ और ये वुड स्टॉक है जो